नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अक्सर हम क्रोध में आकर ऐसे शब्द बोल देते हैं जो सामने वाले को बहुत आहत कर देते हैं। इसलिए क्रोध के समय रुक जाने से और गलती में के समय झुक जाने से ज़िंदगी और आसान हो जाती है। इस धरती पर जिस प्रकार मौसम में बदलाव आते जाते रहते हैं, उसी प्रकार हमारे जीवन में सुख दुख आते जाते रहते हैं। किसी कारण अगर कल का दिन आपका दुख से गुजरा है तो उसे सोचकर आज का दिन बर्बाद ना करें, बल्कि आगे की सोचें। जो बीत गया सो वो बीत गया। हमेशा खुश रहने की कोशिश करें। थिंक पॉजिटिव, बी पॉजिटिव। ऐसे ही वीडियो के लिए प्लीज़ मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, बाय बाय।